गुजरात के कई शहरों में भारी बारिश के चलते हुए जलजमाव से जनजीवन बाधित हो रहा है। बारिश से सड़कों पर कई फीट तक पानी भर गया है, जिसके चलते राजकोट अहमदाबाद हाईवे बंद कर दिया गया है। वहीं लिंबड़ी अहमदाबाद के बीच 10 किलोमीटर जितना लंबा ट्रैफिक जैम भी लगा हुआ है, जिसमें हजारों वाहन फंस गए हैं। भारी बारिश से रेल सेवा भी बाधित हुई है। कई ट्रेनें देरी से चल रही हैं, वहीं कई ट्रेनें रद्द भी की गई है।